आपदा प्रबंधन की तैयारियों की परख के लिए कल 25 अप्रैल को जिले में हवाई हमले की चेतावनी और ब्लैकआउट का मॉक ड्रिल आयोजित होगा। केंद्र सरकार के निर्देश व जिला कलेक्टर आलोक रंजन के मार्गदर्शन में होने वाले इस अभ्यास में पुलिस, नागरिक सुरक्षा, अग्निशमन, चिकित्सा, विद्युत सहित कई विभाग भाग लेंगे। इसका उद्देश्य आपात स्थिति में समन्वय और त्वरित प्रतिक्रिया क्षमता जांचना है। प्रशासन ने आम जन से अपील की है कि अफवाहों से बचें और निर्देशों का पालन करें। जनगणना 2027 के तहत फील्ड ट्रेनर्स के द्वितीय बैच का प्रशिक्षण जारी है। शुक्रवार को जिला कलेक्टर आलोक रंजन ने राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज में प्रशिक्षण का निरीक्षण कर समयबद्ध, सटीक व पारदर्शी क्रियान्वयन के निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि ये देश की पहली पूर्णतः डिजिटल व पेपरलेस जनगणना होगी। 1 से 15 मई तक स्वगणना सुविधा उपलब्ध रहेगी, जबकि 16 मई से फील्ड सर्वे शुरू होगा। अधिकारियों ने प्रशिक्षणार्थियों की तैयारी को सराहनीय बताया। आज जोधपुर पॉलिटेक्निकल कैंपस में हमारे यहाँ जो 2027 जनगणना हो रही है, जो कि पहली डिजिटल जनगणना है, इसके संबंध में हमारे जो फील्ड ट्रेनर स्टाफ हैं उनकी यहाँ ट्रेनिंग आयोजित की गई। आईआईटी जोधपुर के वैज्ञानिकों ने स्मार्ट थेरानोस्टिक प्लेटफॉर्म विकसित कर स्वास्थ्य क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। डॉक्टर रविराज वंकायला के नेतृत्व में ये तकनीक निदान और उपचार को एकीकृत कर सटीक चिकित्सा की दिशा में बड़ा कदम है। नैनो प्रौद्योगिकी आधारित ये प्रणाली दवाओं को सीधे रोगग्रस्त कोशिकाओं तक पहुंचाकर प्रभावशीलता बढ़ाती और दुष्प्रभाव घटाती है। विशेष रूप से कैंसर जैसे जटिल रोगों के उपचार में ये नई उम्मीद बनकर उभर रही है। रेलवे द्वारा तकनीकी कार्य के चलते जोधपुर पुरी रेल सेवा अस्थायी रूप से रद्द रहेगी। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर मंडल में चौथी लाइन और अन्य कार्यों के लिए ब्लॉक लिया जा रहा है। मंडल रेल प्रबंधक अनुराग त्रिपाठी के अनुसार गाड़ी संख्या 20-813 पूरी जोधपुर रेल सेवा 3 जून 2026 को रद्द रहेगी, जबकि गाड़ी संख्या 20-814 जोधपुर पुरी रेल सेवा 6 जून 2026 को संचालित नहीं होगी। उत्तर पश्चिमी रेलवे में प्रिंसिपल फाइनेंशियल एडवाइजर गीतिका पांडे के सम्मान में भावपूर्ण विदाई समारोह आयोजित हुआ। उन्होंने बुधवार को पदभार छोड़कर नई दिल्ली स्थित रेलवे बोर्ड में एडिशनल मेंबर प्लानिंग का दायित्व संभालने जा रही हैं। पांडे जोधपुर मंडल की पहली महिला डीआरएम रही और उनके कार्यकाल में उल्लेखनीय विकास हुआ। सहकर्मियों ने अकाउंटिंग आधुनिकीकरण व प्रशासनिक उत्कृष्टता में उनके योगदान को सराहा। एनडब्ल्यूआर टीम ने उनके मार्गदर्शन के लिए आभार जताते हुए नई भूमिका के लिए शुभकामनाएं दी। शहर व आसपास बढ़ते अतिक्रमण के खिलाफ जोधपुर विकास प्राधिकरण जेडीए ने गुरुवार को सख्त कार्रवाई की। अतिक्रमण निरोधक दस्ते ने ग्राम बिसलपुर सहित 3 स्थानों पर अवैध कब्जे हटाकर सरकारी जमीन मुक्त करवाई। बिसलपुर में करीब 4 बीघा भूमि से झोपड़ियां हटाई गईं। जालेली, फौजतारा व सांगरिया में भी सड़क मार्ग से अतिक्रमण हटाया गया। अधिकारियों ने चेतावनी दी कि दोबारा कब्जा करने पर कड़ी कार्रवाई होगी और अभियान लगातार जारी रहेगा। जोधपुर में गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा में गुरुवार को नए दरबार हॉल का शुभारंभ धार्मिक उल्लास के साथ हुआ। जो बोले सो निहाल, सत श्री अकाल के जयकारों के बीच श्री गुरु ग्रंथ साहिब की पावन सवारी को पंच प्यारों की अगुवाई में नए हॉल में स्थापित किया गया। बड़ी संख्या में संगत ने नतमस्तक होकर आशीर्वाद लिया। कीर्तन दीवान से वातावरण भक्तिमय रहा और श्री अखंड पाठ साहिब का आरंभ हुआ। गुरुद्वारा प्रबंध समिति ने बताया कि ये समागम 25 व 26 अप्रैल के मुख्य कार्यक्रमों की एक कड़ी है। देश, प्रदेश और आपके शहर से जुड़ी हर बड़ी खबर तेज, सटीक और भरोसेमंद। जुड़े रहिए दैनिक नवाज्योति YouTube चैनल के साथ।